हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बम केस। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं Vivo Y21 5G फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है, वॉल्यूम प्रॉब्लम है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना इस वीडियो में बताएंगे। 100% गारंटी दोस्तों, कोई भी साउंड प्रॉब्लम हो सॉल्व हो जाएगी। आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे शो होता है। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे ऊपर सर्च बार मिलेगा। आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखना मोनो या MONO। मोनो लिख के सर्च करिएगा। एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा मोनो ऑडियो नाम से। आपको मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोनो ऑडियो पे क्लिक करने के बाद मोनो ऑडियो का ऑप्शन होगा, आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद क्या होगा, आपको जो ये ऑडियो बैलेंस का ऑप्शन, इसको राइट साइड करिए। पहले आप कोई म्यूजिक चला लीजिए अपने फ़ोन में और चेक कर लीजिए ऑडियो बैलेंस राइट साइड करने पे, लेफ्ट साइड करने पे या बीच में यानी सेंटर में करने पे, कहाँ पे करने पे आपके फ़ोन में बढ़िया साउंड मिल रहा है वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद आप बैक आ जाइए सेटिंग में, हल्का सा नीचे आइएगा। एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से, आप इस पर क्लिक करिएगा। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन मिलेगा। ऑडियो बूस्टर जब आपके फ़ोन में बंद होता है तो आपके फ़ोन में सिर्फ होता है 100% वॉल्यूम, लेकिन जैसे ही आप ऑडियो बूस्टर को ऑन कर सकते हैं ये वॉल्यूम डबल हो जाता है, यानी 150-200% तक वॉल्यूम हो जाता है। तो इस तरीके से साउंड प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएगी।